वापस आएंगे, फिर भी क्या जाएगी। हाँ लाख रुपये, लाख नहीं ज़्यादा यार, लाख रुपये मिनिमम, लाख रुपये। फिर उसके बाद क्या बोलते हैं, फिर कैंपन पे गए, फिर कैंप फिर कैंपन में फिर शिफ्ट किया क्या बोलते हैं रेस्टोरेंट में, फिर एक और रेस्टोरेंट में गए, फिर वापस कैंपन, कैंप टू, कैंप टू कैंप थ्री, कैंप थ्री से वापस, ठीक है, फिर कैंप वन, कैंप थ्री वापस, फिर कैंप वन वापस, फिर वापस नीचे बेस कैंप, फिर वापस कैंप वन। कार उड़ जाती है उसमें, क्यों? फिर बेसिकली फिर आप कैंप थ्री पे वेट करते हो, ठीक है, आप जब कैंप थ्री पे जा रहे हो ना, आप वेट करते हो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी का कि जब वेदर क्लियर होगा तब समिट के लिए निकलोगे सुबह। वरना वहाँ पे उधर खराब रहता है मतलब।